Hello guys, I'm Sumit Podar and you are watching Play Chemistry. So guys, this is an important video क्योंकि इसमें हम Markovnikov rule और खराश effect करने वाले हैं. खराश effect को हम Anti-Markovnikov rule और peroxide effect भी कहते हैं. So इस video में हम दो rules करने वाले हैं, एक Markovnikov rule और दूसरा Anti-Markovnikov rule. So let's do it completely in shortest time possible. तो अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखे, like IUPAC naming in 1 hour, ozonolysis in 30 minutes, isomerism in 30 minutes, so definitely check that out first. So अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें and press the bell icon. So let's do Markovnikov rule. So let's start with this example. So we have a propene and an HBr. A propene पे एक double bond है. जब हम इसमें HBr ऐड करेंगे, then this double bond will convert into a single bond. So इस reaction को हम कहते हैं addition reaction. जब double bond single bond में change होता है, that is addition reaction. अब इस reaction में हम कोई भी reagent use नहीं करेंगे. और अगर इसमें कोई हम reagent use नहीं कर रहे हैं, then it should follow Markovnikov rule. अब ये Markovnikov rule है क्या? Markovnikov rule हम उस addition reaction में use करते हैं, जिसमें हम कोई reagent use नहीं कर रहे होते हैं. So propene में एक double bond है. So we will use this rule here. अब HBr को break करो. So we will get H positive and a Br negative. अब Markovnikov rule ये कहता है कि negative part of HBr will go to that carbon of double bond which has the least number of hydrogen. तो इसे समझते हैं. So double bond वाले second carbon पे एक hydrogen है और third carbon पे दो hydrogens हैं. So second carbon पे सबसे कम hydrogen है. According to Markovnikov rule, this Br negative will go to this second carbon with the least number of hydrogen. Bacha ek hydrogen, that will go to the third carbon. So according to Markovnikov rule, this is what we get. We get 2-bromopropane. So kya Br negative third carbon pe connect nahi ho sakta? Yes, Br negative third carbon pe connect ho sakta hai. And we can get this. But this product will be our minor product. Ye kam amount mein banega. This product in which rule was followed was our major product. Now let's do one more example. So this is 2-methylpropene. अब इसमें हमें HCl add करना है. So again, इसमें भी हमें a Markovnikov rule apply करना है. So break HCl. So it will break like this. H positive and Cl negative. So let's look at this double bond. So third carbon पे दो hydrogens हैं. और सेकेंड कार्बन पे एक भी हाइड्रोजन नहीं है. सो सेकेंड वाले कार्बन में हाइड्रोजन कम है, तो नेगेटिव पार्ट विल गो विथ इट. सो आवर नेगेटिव पार्ट यानी कि Cl नेगेटिव विल गो विद द सेकेंड कार्बन और हाइड्रोजन विल गो विद द थर्ड कार्बन. सो दिस इज व्हाट वी गेट. अब इस ऑर्गेनिक कंपाउंड का नाम क्या होगा? यू कैन लर्न दैट फ्रॉम माई IUPAC नेमिंग वीडियो. नाउ लेट्स सी इट्स मैकेनिज्म एंड अंडरस्टैंड इट क्लियरली. सो दिस इज प्रोपीन और इसमें हमें HBr ऐड करना है. सो इट विल ब्रेक लाइक दिस, एच पॉजिटिव एंड Br नेगेटिव. तो सबसे पहले हमें प्रोटोन ऐड करना है. सो दिस एच पॉजिटिव विल आइदर गो टू सेकेंड कार्बन और टू द थर्ड कार्बन. सो लेट्स सी इट स्टेप बाय स्टेप. अगर ये एच पॉजिटिव सेकेंड कार्बन पे जाता है, देन इट विल नीड 2 इलेक्ट्रॉन्स. सो ये 2 इलेक्ट्रॉन इसे कहाँ से मिलेंगे? इट विल गेट दीज 2 इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द बॉन्ड ऑफ डबल बॉन्ड. सो हाइड्रोजन 2 इलेक्ट्रॉन ले, सेकेंड कार्बन पे जुड़ जाएगा और थर्ड कार्बन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा. सो देयर विल बी अ पॉजिटिव चार्ज ऑन थर्ड कार्बन. सो इट विल बिकम अ प्राइमरी कार्बोकेटायन. नाउ सेकेंड केस, इस बार एच पॉजिटिव थर्ड कार्बन पे जुड़ जाएगा एंड पॉजिटिव सेकेंड कार्बन पे. सो दिस इज नाउ अ सेकेंडरी कार्बोकेटायन. अब HBr का H तो ऐड हो गया, अब बचा Br नेगेटिव. अब Br नेगेटिव कहाँ जाएगा? इट विल गो विद द पॉजिटिव पार्ट. So we get this in the first case and we get this in the second case. Now let's go to carbocation. So we had a secondary carbocation and a primary carbocation. And we know that secondary carbocation is more stable than primary carbocation. So is hisab se, this haloalkane will be our major product and this haloalkane will be our minor product. So iske mechanism se hame ye samajh aa gaya कि Markovnikov rule अप्लाई करके major product क्यों था. So this was the mechanism. अब हम इस reaction को electrophilic addition reaction कहते हैं. ऐसा क्यों? So इस reaction में शुरुआत H positive से हुई थी, which is an electrophile.
और क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो रहा है, सो इट इज़ एन एडिशन रिएक्शन. सो दिस रिएक्शन इज इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन. एंड नाउ नेक्स्ट इज एंटी मार्कोनिकोव रूल. सो लेट्स सी व्हाट इट इज. लेट्स टेक प्रोपीन विथ HBr वंस अगेन. अब इस बार ही हम इसमें परोक्साइड ऐड कर रहे हैं. नॉर्मली Br उस कार्बन पे जाता है जिस पे हाइड्रोजन कम होता है, बट रिएजेंट डालने के कारण उल्टा होगा. दिस टाइम Br विल गो टू द थर्ड कार्बन जिस पे हाइड्रोजन ज़्यादा है. सो दिस कंपाउंड इज आवर मेजर प्रोडक्ट. सो परोक्साइड यूज़ करने के कारण उल्टा हो गया. जो प्रोडक्ट पहले मेजर प्रोडक्ट था अब वो माइनर प्रोडक्ट है, और जो माइनर प्रोडक्ट था वो अब मेजर प्रोडक्ट है. अब क्योंकि इसमें हम परोक्साइड यूज़ कर रहे हैं, सो दिस इज़ कॉल्ड परोक्साइड इफेक्ट. और क्योंकि इसमें मार्कोनिकोव का उल्टा हो रहा है, सो इट इज़ एंटी मार्कोनिकोव रूल. सो नाउ लेट्स सी इट्स मैकेनिज्म. तो सबसे पहली बात ये है कि परोक्साइड क्या है. परोक्साइड इज़ अ स्पीशीज विथ टू ऑक्सीजन साइड बाय साइड लाइक दिस. सो दिस कंपाउंड इज अ परोक्साइड. सो लेट्स डू इट्स मैकेनिज्म. मैकेनिज्म की शुरुआत होगी परोक्साइड से, और ये परोक्साइड इस तरीके से ब्रेक होगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर और दूसरा इलेक्ट्रॉन उधर. सो वी गेट टू फ्री रेडिकल्स एंड बोथ आर सेम. फ्री रेडिकल इज अ स्पीशीज इन विच वी हैव एन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन. सो ये कंपाउंड एक फ्री रेडिकल है. नाउ दिस फ्री रेडिकल विल ब्रेक फर्दर. सो वी विल गेट अ C6H5 फ्री रेडिकल एंड अ कार्बन डाइऑक्साइड. सो दिस फ्री रेडिकल विल ब्रेक फर्दर एंड इट विल ब्रेक लाइक दिस. सो वी विल गेट अ C6H5 फ्री रेडिकल एंड अ कार्बन डाइऑक्साइड. तो ये C6H5 फ्री रेडिकल HBr पे अटैक करेगा. सो हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन लेके C6H5 के साथ चले जाएगा. सो वी विल गेट C6H6 यानी कि बेंजीन. और बचा एक इलेक्ट्रॉन, दैट वन इलेक्ट्रॉन विल गो टू द Br. सो वी गेट अ Br फ्री रेडिकल. सो दिस स्टेप वॉज इनिशिएशन. नेक्स्ट स्टेप इज प्रोपगेशन. जिस तरह से C6H5 ने Br को फ्री रेडिकल बना दिया, उसी तरह से Br अब प्रोपीन को फ्री रेडिकल बनाएगा. पर दो पॉसिबिलिटीज़ हैं. या तो Br डबल बॉन्ड का एक इलेक्ट्रॉन ले सेकेंड कार्बन पर जुड़ जाएगा इस तरीके से, या फिर Br थर्ड कार्बन पर जुड़ जाएगा. फर्स्ट केस में इट विल बी अ प्राइमरी फ्री रेडिकल, एंड सेकेंड केस में इट विल बी अ सेकेंडरी फ्री रेडिकल. स्टेबिलिटी वाइज सेकेंडरी इज मोर स्टेबल देन प्राइमरी. सो हमारे पास होगा ये सेकेंडरी फ्री रेडिकल, और ये सेकेंडरी फ्री रेडिकल HBr पे अटैक करेगा. सो ये हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन लेकर प्रोपीन के सेकेंड कार्बन के साथ जुड़ जाएगा. सो लेट्स सी व्हाट वी गेट. वी गेट वन ब्रोमो प्रोपेन. सो वन ब्रोमो प्रोपेन इज आवर मेजर प्रोडक्ट. सो ये था परोक्साइड इफेक्ट का मैकेनिज्म. बट अभी भी एक स्टेप बचा है, एंड दैट इज टर्मिनेशन. अब ये ब्रोमीन फ्री रेडिकल दूसरे ब्रोमीन फ्री रेडिकल के साथ जुड़ जाएगा, एंड वी विल गेट अ ब्रोमीन. तो ये था परोक्साइड इफेक्ट एंड एंटी मार्कोनिकोव रूल का मैकेनिज्म. अब इस रिएक्शन को हम फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन कहते हैं. फ्री रेडिकल इसलिए क्योंकि रिएक्शन की शुरुआत फ्री रेडिकल से हुई थी, और एडिशन रिएक्शन इसलिए क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया. सो मार्कोनिकोव वॉज इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, एंड परोक्साइड इफेक्ट इज फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन. नाउ लेट्स अप्लाई मार्कोनिकोव रूल ऑन ट्रिपल बॉन्ड्स. सो दिस इज प्रोपाइन. Now let's do its electrophilic addition reaction. So add HBr with it. So split it. Now we have H positive and Br negative. हमें पता है negative part कहाँ जाएगा. It will go with the carbon with the least number of hydrogen. So bromine चला जाएगा second carbon पे और hydrogen third carbon पे. So we will call this compound 2-bromopropene. तो पहला addition reaction हो गया. ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड में चेंज हो गया. बट रिएक्शन अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है. रिएक्शन तब तक ख़त्म नहीं होगा जब तक ले कंपाउंड में सिंगल बॉन्ड्स ना बचे. तो अभी भी हमारे पास एक डबल बॉन्ड है. तो दोबारा एडिशन रिएक्शन होगा, एंड वी विल यूज़ मार्कोनिकोव रूल वंस अगेन. सो अगेन ब्रोमीन विल गो विद द सेकेंड कार्बन क्योंकि इसके पास सबसे कम हाइड्रोजन है, एंड HBr का हाइड्रोजन. इट विल गो विद द थर्ड कार्बन. सो दिस इज वॉट वी गेट. अब इसको हम कहेंगे 2.2 डाइब्रोमो प्रोपेन. सो ये था ट्रिपल बॉन्ड पे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन फॉलोइंग मार्कोनिकोव रूल. सो यहाँ पे हमने HBr यूज़ करके एडिशन रिएक्शन किया, बट वी कैन हैव दीज टू HI
HBr, HCl and HF. अब हमें यह जानना है that which one will be the most reactive. So इसका आंसर ये है, जो कंपाउंड easily ब्रेक हो जाते हैं, that will be the most reactive. So let's see bond length of each of these compound. HI will be the largest, then size will decrease gradually and HF will be the shortest. तो ये था size का order. Largest bonds are easier to break, so they are the weakest bond. और अगर bond easily टूट रहा है, so it will be the most reactive. HF shortest bond है, इसे तोड़ना difficult है, so it is the least reactive bond. अब बचे कुछ और addition reaction, जिसपे हम Markovnikov rule apply करेंगे. So this is the addition of hypohalous acid. तो hypohalous acid होता क्या है? It is HOCl, HOBr, HOI. इन्हें हम hypohalous acid कहते हैं. So let's react propene with HOBr. Now break it. So we will get HO negative and Br positive. अब इस बार O पे negative क्यों और Br पे positive क्यों? Fluorine, oxygen, nitrogen. They are the most electronegative element. Oxygen bromine से ज़्यादा electronegative हुआ. So oxygen इस bond के दो electron अपने पास खींच लेगा. अब हमें पता है OH negative कहाँ जाएगा. It will go with that carbon of double bond जिसपे सबसे कम hydrogen है. So OH negative जाएगा second carbon पे and Br positive third carbon पे. अब इसकी naming आप खुद कर लेना. You can watch IUPAC naming video for that. अब next है addition of sulfuric acid. इसके लिए आपको इस compound को expand करके देखना पड़ेगा. So we have S double bond O, SO bond and OH bond. इन सभी bonds में से OH bond easily break हो जाएगा. So write H2SO4 like this, OHSO3H. So it will break like this. OSO3H is the negative part. अब हमें पता है इसे कहाँ add करना है. So add it on the second carbon और hydrogen को third carbon पे. So we get this compound. और इस compound की अब हमें naming करनी है. So this part is isopropyl and this is hydrogen sulfonate. So this compound is isopropyl hydrogen sulfonate. अब next है addition of water. So we have 2-methylpropene and water. अब water को ऐसे break करो, H positive and OH negative. So double bond के इस carbon पे एक भी hydrogen नहीं है और third carbon पे दो hydrogen है. So अब हमें पता है कि OH negative को कहाँ पे हमें add करना है. So we will add it on the second carbon जिसपे एक भी hydrogen नहीं है. अब बारी hydrogen की, hydrogen will go with the third carbon, वो हमें पता है. अब इस compound का नाम क्या होगा ये आपको बताना है. With this Markovnikov rule is done. So if you like this video, you will like these videos also. Electrophilic substitution reaction, Friedel-Crafts reaction, and video on ozonolysis and on isomerism. So check out all other videos on our channel. I make videos on the topic that will help you in exams as well as more than just exams. So keep following Play Chemistry. Don't forget to subscribe, like, and share. I'm Sumir Poddar. And you are watching Play Chemistry.